साइड में जल नहीं मसाला अच्छा से भुजाएगा। अब हम प्रॉन हेड को डाल रहे हैं, वही तेल में, उसी तेल में फ्राई कर लिया जाएगा एक साथ। उसके लिए कौन कौन सा सामान आप लेकर आए हैं, जरा एक बार दिखा देते हैं आप, क्या क्या लेकर है मसाले में, क्या क्या है आपके पास? ये नमक है, ये हल्दी है, ये आपका जीरा पाउडर है, ये धनिया पाउडर है, गोलकी पाउडर है, ये आपको कश्मीरी चिल्ली है, और ये शुगर है, चीनी, और आपको कश्मीरी चिल्ली मेथी पत्ता। उनके बाद है आपको लहसुन पेस्ट और आदि पेस्ट, मिर्चाई पेस्ट, प्याज पेस्ट, नारियल पेस्ट, सूखा गरम मसाला है, खड़ा गरम मसाला, या और ये नमक, ये नमक। तेल भी है अपने पास। तेल भी है सर। और इसमें ऐड करेंगे हम प्याज टमाटर के साथ नींबू और अदरक, लहसुन भी है हमारे पास। हाँ, काजू मगज ऐड करेंगे। हाँ, ये आप छिलने जा रहे हैं। नहीं, एक साफ हो गए हैं, अब इनको हम ये करेंगे, बीच का सीरा फेंक देंगे निकाल के, इसलिए कि इनका खाने से पेट थोड़ा दिक्कत करता है, इसके सारे हम ये थोड़ा निकाल देंगे। इनका एक बीच में ये होता है रिच। तो ये शेफ ने धोकर तैयार कर लिया इसको। अब एक काम रह गया, इसको डीवेन करना। तो जितने भी प्रॉन्स होंगे हमारे पास, सबको डीवेन किया जाएगा। यहाँ पे एक चीज एक्स्ट्रा हम आज देख रहे हैं कि इन्होंने इसका जो हेड है, प्रॉन का हेड है, उसको रखा हुआ है। हालांकि नॉर्मली फेंका जाता है इसको, बट उसका फ्लेवर आता है स्टॉक बनाने में। यूजुअली हम लोग यूज करते हैं इसको। तो आज हम देखते हैं कि शेफ प्रॉन हेड के साथ भी क्या खास करने जा रहे हैं। तो चलिए फिर देखते हैं आगे। अब फ्राई करेंगे, थोड़ा हल्दी मिला दी, नमक थोड़ा, ये निकाल रहे हैं अब ना? हाँ, कितना टाइम रखना पड़ता है? 10 मिनट। 10 मिनट। अब हम प्रॉन हेड को डाल रहे हैं, वही तेल में, उसी तेल में फ्राई कर लिया जाएगा एक साथ। थोड़ा हल्दी डालें, थोड़ा नमक, अब उनको हम निकाल रहे हैं। फिर थोड़ा बाद में ग्रेवी के लिए, तरी के लिए रेडी करेंगे। तेल गरम हो गया है, अब हम प्याज, पिसा हुआ प्याज डालना है। प्याज को थोड़ा लाल करना है, थोड़ा अच्छे से भुजा जाएगा। लहसुन डाल दिए, अब चलाना है। लहसुन डाल के
लहसुन को अच्छा से थोड़ा लाल करना है। अब इनको थोड़ा भूनना है, पानी डालना है साइड में कि जले नहीं मसाला, अच्छा से भुजाएगा। मैं हल्दी दूँगा, थोड़ा जीरा पाउडर, थोड़ा धनिया पाउडर, थोड़ा मिर्चाई। हमको अच्छे से भूनना है। थोड़ा पानी डाल रहे हैं कि मसाला ठीक से मिला जाए। और मिर्ची डालना है, कलर के लिए देते हैं हम लोग। थोड़ा नमक देना है कि मसाला जल्दी भुजा जाए। मिक्स करेंगे, नारियल चॉपिंग पिसा हुआ, मसाला में जब तक रोगन नहीं आएगा तो समझिएगा कि मसाला नहीं हुआ है। अब हमको डालना है काजू मगज पेस्ट किया हुआ। ये मसाला में रोगन आने लगा है, माने हमारा ग्रेवी रेडी है। अब इनको मैं थोड़ा वाटर डालेंगे, पानी थोड़ा ढीला करने के लिए। और इसको अच्छा से थोड़ा फूटने दो। प्रॉन को डालेंगे, प्रॉन डाल दिए। सारे प्रॉन डाल दिए। रात का पानी थोड़ा यूज कर रहे हैं। अब थोड़ा इसमें घी कुछ किए हम। नियम से जो टेस्ट इतना अच्छा है। उनके बाद थोड़ा गरम मसाला दे रहे हैं पिसा हुआ। ये हमारा रेडी हो गया प्रॉन मलाई करी।